नमस्कार फ्रेंड्स, मो चैनल को आपण मानंकु बहुत बहुत स्वागत। फ्रेंड्स, ठंडा हेबा कि सर्दी हेबा, काश कि गलार इन्फेक्शन हेबा, साइनोसाइटिस हेबा, टन्सिल बढ़िबा, गलार दरज हेबा, किछि भी प्रॉब्लम हेउ, छोट ठारू बड़ समस्तक पई मु आपण मानक सहित शेयर करबाकू जाउची गोटे होम रेमेडी जहाको यूज करिकी आपण माने सहजरे ए प्रॉब्लम को दूर करि परिबे। एहाकू केते नबा केमिति बनेइबा मु आज आपण मानक सहित शेयर करबी। एहा क्विक आ फास्ट काम करिवो। एठारे मु गोटे चमच गोलमरिच नेइची जोटा कि आमको आम किचन रे मिली जिवो। आउ आपण मानक जणा थिबो जे या आम गला पई केते बढ़िया। एहाकू एक कड़ाई रे देइ दबा। ए हमें नबा हाफ चमच लवंग, जेतिकी गोलमरिच नेबा तार अधा लवंग नबा। मने रखंतु आपण माने फूल थिबा लवंग ही नेबे, बिना फूल वाला नुहे। लवंग बदल रे आपण माने गोटे बड़ खंड डालचीनी मध्य नै परिबे। दीटा जक आम पई बहुत बढ़िया। बे याकू भी हमें कड़ाई रे दे दबा। एई रेमेडी को आपण माने सकाळे खाली पेट रे नै परिबे। इम्यूनिटी बढ़िया पई एही रेमेडी बहुत हेल्प करिथाय। केमिति नेबे केते नेबे मु आगो को आपण माननकु जणैबी। एबे हमें गैस ऑन करी लो फ्लेम रे एहाकू टिके भाजी नबा। बिना तेल ओ बिना घियो रे एहाकू आमको हल्का गरम करिवार अछि। आमको एसबु को हल्का भाजीबार अछि। देखंतु लवंगर कलर टिके चेंज हे गलानी। एबे हमें गैस बंद कर देबा। आउ एसबु को कड़ाई रु बाहर कर नबा। आमे एबे एसबु को हेमदस्ता को दे देबा। एथिरे हमें आउ गोटे जिंस ऐड करजे, सेटा हला अदा। खंडे अदा को धोई एथिरु चोपा छड़ाई नबा। एबे से अदा को गरम कड़ाई रे दे देबा, किंतु गैस ऑन करिबा दरकार नाही। जेहेतु आमे एठी कम अमाउंट रो बनौजे तो आमे ए सब को हेमदस्ता रे छेची गुंड कर देबा। जदि अधिक अमाउंट रो आपण माने करिवे तो ताहाले मिक्सचर रे मध्य गुंड करि परिवे। मु बहुत कम बनैची। देखंतु ए सब जिंस आम घरे अवेलेबल अछि। एबे हमें भाजी रखिथिबा गोलमरिच आ लवंग को हेमदस्ता को देई गुंड कर नबा। देखंतु लवंग आ गोलमरिच गुंड हे गला। एहा को हमें गोटे बाउल को दे दबा। एबे हमें एही अदा को ग्रेटर सहायता रे ग्रेट कर नबा। ग्रेट करिवा परे गोटे पतला कपड़ा रे एहार रस बाहर कर नबा। देखंतु फ्रेंड्स, एही रेमेडी को बनेबा पई हमको मार्केट जीवा बिल्कुल दरकार नहीं। आम किचन रे थिबा सामग्री रे आमे रेमेडी को बनै परिबा। आपण माने आगरु लवंग आ गोलमरिच को गुंड करी रखि देइथिबे। जेबे आपण को ए रेमेडी रो दरकार हेबो सेते बेले एहा सह ए सब जिंस को मिसेइबे। एथि पई हमको अल्प परिश्रम करिया को पड़िबो, किंतु 100% आपण को हेल्दी रखिबो। आपण को गला को ठीक रखिबो, काश को मध्य ठीक रखिबो। एबे मु अदा रस रे गोटे बड़ चमच महू दे देली। थिरे गोटे पिंच सैंधव लवण दे दबा। सैंधव लवण आम गला को बहुत आराम देई थाए। आउ गोटे पिंच हळदी गुंड दे दबा। हळदी गुंड भाइरस आ बैक्टेरिया को मारी बारे हेल्प करथाए। आपण समस्त जानिछंती हळदी हेउची एंटीबायोटिक। लवंग आ गोलमरिच गुंडरू गोटे चमच हाथ को नबा। देखंतु मु चमच सहायता रे एहा को 4 भाग करनेली। छोट मानक पई बनेबे तो एथिरु गोटे भाग देबे। गोटे भाग पाखापाखी गोटे पिंच हेबो। आउ बड़ मानक पई बनेबे तो आमको गोटे चमच देबा को पड़िबो। एबे हमें महू आउ अदा रस रे एही गुंड को दे दबा। आउ ए सब को चमच सहायता रे भलो भाबरे गोळे नबा। आपण माने सकाळु खाली पेट रे एहा को नेई परिबे। एइटा नेबार आधा घंटा परे आपण माने खाद्य खाई परिबे। आउ जदि सेकेंड टाइम नेबा को चाहिबे ताहाले राति रे आपण माने खाइबा आगरु एहा को नेई परिबे। फ्रेंड्स, आम किचन रे ही अछि ए सब प्रॉब्लम रो सॉल्यूशन। ताहाले आपण माने बिना मेडिसिन रे मध्य ए सब प्रॉब्लम को दूर करि परिबे। वीडियो टी पसंद आस्थिबो जदि वीडियो टी को आपण माने लाइक कर देबे, आउ शेयर करिवे, आउ मो चैनल को सब्सक्राइब करिवे। आजि पई रहूची, पुणी आसीबी गोटे नुआ वीडियो सहित। नमस्कार।